Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Assalamu alaikum, my dear students. Good morning to everybody. Hope you all are fine. This lecture is from Human Anatomy subject for all technologies, semester 1 students. My name is Dr. Abdul Majid Khan. I am a lecturer at Ghazali Institute of Medical Sciences. Along with, I am working as a hospital pharmacist at Combined Military Hospital, Peshawar. Today we will discuss the introduction to abdominal cavity, and it's part one because it's a lengthy topic, so we will discuss in the two parts. Look at this diagram. It generally shows the location and position of the abdominal cavity. Before going to discuss, we know that there are body cavities in the body, and the common and important cavities are the thoracic cavity, the abdominal cavity, the pelvic cavity, and the spinal cavity. Okay, these are the main four body cavities that we have. Because they are larger cavity, that's why we are commonly mentioned. Along with this, we have different types of body cavity, that is the pericardial cavity, peritoneum cavity, synovial cavity, meningeal cavity. We have different type of cavities that are small, but that is a part of the individual topic. So in a broad term, we have the four: the thoracic, abdominal, pelvic, and the spinal cavity. Okay, so in charo cavity mein hamara jo topic hai, that is related to the abdominal cavity. In ko understand karne ke liye बेसिकली क्या है कि इसकी लोकेशन अगर हम देखें, यहाँ पे जो एरो आपको नजर आ रहा है, जो कर्सर है, दैट इज अ पार्ट ऑफ द थोरेसिक कैविटी एंड दिस इज द पार्ट ऑफ द पेल्विक कैविटी. इन बिटवीन जितना ये पार्ट है, वो सारा पार्ट इज बेसिकली क्या है, एब्डोमिनल कैविटी का है. ठीक है, सो एब्डोमिनल कैविटी में डिफरेंट ऑर्गन है, जैसे शो किए गए हैं, स्टमक है, स्प्लीन है, कोलोन है, स्मॉल इंटेस्टाइन, लार्ज इंटेस्टाइन, द ब्लैडर, द अपेंडिक्स, द लिवर एंड द गॉल ब्लैडर. ये सारे ऑर्गन इसमें क्या है, इंक्लूडेड है. ठीक है, सो फर्स्ट विल डिस्कस द इंट्रोडक्शन टू द एब्डोमिन. एब्डोमिन इज बेसिकली अ सिलेंड्रिकल चैम्बर extended from the inferior margin of the thorax to the superior margin of the pelvic cavity and the lower limbs. First, its location and its position. Basically, kya hai? A cylindrical chamber hai. Means ek cylindrical iski shape hai. Uski tarah bana hoga, and that is the chamber. Means ek portion hai. Kaise chamber hai? Kyun hum chamber isko kahenge? Because it is located like abdominal cavity is located from up area, that is the thoracic. So it means this is the superior inferior portion of the thoracic cavity, and there is the pelvic cavity. So this is the superior portion of the pelvic cavity. So what here is mentioned, it is extended from the inferior margin of the thoracic cavity. So this is the inferior margin of the thoracic cavity and the superior margin of the pelvic cavity. In between the cylindrical chamber hai sara, to isko hum kahenge stomach. Theek hai, margins by thoracic aperture superiorly and pelvic inlet inferiorly. Again, ये जो इसका aperture जो बनेगा, ये जो aperture है, इसके जो margins हैं, वो किस चीज़ के साथ है? ये thoracic cavity के साथ है, from the top superiorly and from the bottom inferiorly, ये pelvic cavity के साथ attached है. ठीक है? It encloses a chamber having one cavity called peritoneum cavity. ठीक है, इसमें एक छोटा सा एक चैम्बर है, उस चैम्बर को हम कहेंगे पेरिटोनियम, पेरिटोनियल कैविटी. नेक्स्ट इज द एब्डोमिनल विस्रा. विस्रा इज बेसिकली रिलेटेड टू द इंटरनल ऑर्गन. सो एब्डोमिनल विस्रा की पोजीशन किस तरह है, दे आर सस्पेंडेड इन द पेरिटोनियल कैविटी बाय मींस ऑफ मेसेंट्रीज. जितनी भी इंटरनल ऑर्गन्स हैं, वो बॉडी में पेरिटोनियल कैविटी में सस्पेंड किए गए हैं बाय मींस ऑफ मेसेंट्री. तो जो हैंगिंग है, जो उसकी हैंगिंग होगा, मतलब काइंड मेसेंट्रीज को लेटर ऑन वी विल स्टडी, बट अभी तक इसको आप एक रस्सी फॉर्म में ले लें कि काइंड ऑफ रस्सी से जैसे कोई चीज हम लटकाते हैं, तो उसी तरह ये इसको हमने लटकाया हुआ है इन पेरिटोनियल कैविटी.
ठीक है, इसकी जो पोजीशन है वो बिटवीन द कैविटी एंड द मस्कुलर स्केलेटल वॉल है। जो स्केलेटल मस्को स्केलेटल वॉल है और जो कैविटी है उनके बीच में हमने इसको रखा है। ठीक है, कौन कौन से ऑर्गन एब्डोमिनल विसरा में आएंगे? जीआईटी के ऑर्गन है गैस्ट्रो इंटेस्टिनल ट्रैक, इसको हम कहेंगे जीआईटी, गैस्ट्रो इंटेस्टिनल ट्रैक मींस के स्टमक और इंटेस्टाइन रिलेटेड जितना ट्रैक होगा उसको हम जीआईटी कहेंगे। इट उसमें क्या क्या है? स्टमक है, स्मॉल इंटेस्टाइन है, पेंक्रियास है, लार्ज इंटेस्टाइन है, ठीक है, स्प्लीन है, ये सारे ऑर्गन इसमें क्या होंगे? जीआईटी इंक्लूडेड है। फिर इसमें जो एक्सेसरी ऑर्गन है दैट इज ए स्प्लीन, लेवर, पेंक्रियास इज ऑल्सो एक्सेसरी ऑर्गन, ठीक है, गॉल ब्लैडर इज ऑल्सो, ये सारे ऑर्गन इसमें अटैच होते हैं। कॉम्पोनेंट ऑफ द यूरिनरी सिस्टम, कॉम्पोनेंट ऑफ यूरिनरी सिस्टम भी एब्डोमिनल कैविटी में होती है, दैट इज द यूरिनरी ब्लैडर है, ठीक है, किडनीज है एंड यूरेटर्स है। मेजर न्यूरोवास्कुलर स्ट्रक्चर मीन्स कि जो निकोटीन है, जो रिसेप्टर्स हैं बॉडी के रिसेप्टर्स हैं वो रिसेप्टर भी यहाँ पे पाए जाते हैं। एंड सुप्रा एड्रीनल ग्लैंड्स, जो ग्लैंड्स होंगी वो ग्लैंड्स बेसिकली क्या है? सुप्रा मीन्स के अबव दी एड्रीनल ग्लैंड, एड्रीनल मीन्स अबव दी किडनी, ठीक है। सो ये भी वन ऑफ द ग्लैंड वी विल स्टडी लेटर ऑन इंडिविजुअली एज वेल। एब्डोमिन का फंक्शन क्या है? बेसिकली एब्डोमिन क्या करता है? इट इज हाउस टू प्रोटेक्ट द मेजर विसरा, जो इंटरनल ऑर्गन है उसकी प्रोटेक्शन में इसका रोल होता है। कैसे रोल करेंगे? जैसे घर होगा प्रोटेक्ट करेंगे फ्रॉम आउटसाइडर्स, तो इसी तरह इसमें सारे ऑर्गन्स पाए जाते हैं, तो दैट इज प्रोटेक्ट द इंटरनल ऑर्गन फ्रॉम द आउटसाइडर्स। इट हेल्प्स इन द ब्रीथिंग, एब्डोमिनल ब्रीथिंग में किस तरह हेल्प करेगा? इट इज रिलेटेड, वी नो दैट के डायफ्राम इज द पार्ट ऑफ द एब्डोमिनल कैविटी एंड इट इज रिलेटेड टू दी ब्रीथिंग। जो ब्रीथिंग के फंक्शंस हैं उसके साथ डायफ्राम का बड़ा कॉमन रोल है। मीन्स जब हम इनहेलेशन करते हैं या एक्सहेलेशन करते हैं तो उस टाइम हमारे बॉडी में डायफ्राम की चेंजेस आती हैं। डायफ्राम इज रिलेटेड विद द रिब्स, तो उसकी वजह से क्या होगा कि जो प्रेशर्स हैं वो चेंज हो जाती हैं, स्पेसेस है वो इंक्रीज हो जाती हैं, डायफ्राम अप हो जाता है, डायफ्राम डाउन हो जाता है, एंड इन्हीं चेंजेस की वजह से वी आर एबल टू टेक ब्रीथिंग, इनहेलेशन और एक्सहेलेशन। ठीक है, सो दिस इज दैट द रोल इज वेल। द नेक्स्ट इज द चेंजिंग ऑफ इंट्रा एब्डोमिनल प्रेशर। जैसे मैंने बताया डायफ्राम का तो उसके साथ रिलेटेड है कि एब्डोमिनल में जितनी जो प्रेशर चेंजेस होती हैं वो चेंजेस भी बेसिकली हेल्प करेंगे एब्डोमिन की वजह से। और उन प्रेशर का बेसिकली किस चीज़ के लिए रिक्वायरमेंट होती है? कि कफिंग हम करेंगे, वॉमिटिंग है या डिफिकेशन है, ठीक है, उसके लिए आपको क्या होगा? प्रेशर रिक्वायर्ड होगा, इंट्रा एब्डोमिनल प्रेशर। उस इंट्रा एब्डोमिनल प्रेशर की वजह से आप क्या करेंगे? कफिंग या वॉमिटिंग या डिफिकेशन, ये चीजें कर सकते हैं। सो ये आपको एब्डोमिन प्रोवाइड करेंगे। नेक्स्ट इज द एब्डोमिनल वॉल्स। एब्डोमिनल वॉल्स सराउंड द एब्डोमिनल कैविटी, जितना एब्डोमिनल कैविटी है वो सारा सराउंड किया है बाय मीन्स ऑफ एब्डोमिनल कैविटी, एब्डोमिनल वॉल्स ने, एंड प्रोवाइडिंग द फ्लेक्सिबल कवरेज एंड प्रोटेक्टिंग द इंटरनल ऑर्गन फ्रॉम द डैमेज। दो फंक्शन प्रोवाइड करेंगे, एक फ्लेक्सिबल कवरेज है। फ्लेक्सिबल कवरेज क्यों है? कि इंटरनल ऑर्गन के अगर बीच में कोई जो मूवमेंट है उसमें भी हेल्प करेंगे, और जो एक्सटर्नल ऑर्गन है उस एक्सटर्नल जो डैमेज होगा उससे भी इंटरनल ऑर्गन प्रोटेक्ट करते हैं। ठीक है, इट इज बाउंडेड सुपीरियरली बाय ज़िफॉइड प्रोसेस एंड कोस्टल मार्जिन। सुपीरियरली ज़िफॉइड प्रोसेस के साथ अटैच होगा, बाउंड होगा। ज़िफॉइड प्रोसेस बेसिकली क्या है? थोरेसिक कैविटी में अगर हम देखें जो स्टर्नम है वहां पे जो स्टर्नल एंगल बनता है, मींस के जो स्टर्नम और रिब्स के साथ वहां पे जो स्मॉल एक बोन टाइप एक कार्टिलेज होगा उसकी जो पोजीशन होगी, या जो बोनी कार्टिलेज इन द स्टर्नम, आप सिंपल इसको ऐसे ले लें कि बोनी कार्टिलेज इन द स्टर्नम बोन इज कॉल्ड ज़िफॉइड प्रोसेस। सो सुपीरियरली ये क्या होगा? ज़िफॉइड प्रोसेस होगा। एंड द कोस्टल मार्जिन, कोस्टल इज रिलेटेड विद द रिब्स, सो कोस्टल मार्जिन बेसिकली क्या है? रिब्स का जो मार्जिन है, जो उसकी पोजीशन है, वो उसके साथ कवर कर लेंगे। एंड पोस्टीरियरली बाय वर्टेब्रेट कॉलम,
बैक साइड पे एब्डोमिनल कैविटी का क्या है, एब्डोमिनल वॉल्स के साथ जो उसकी पोजीशन है वो बेसिकली क्या है, वर्टेब्रल कॉलम है, और इन्फीरियरली क्या चीज है, पेल्विक बोन्स है। ठीक है, द एब्डोमिनल वॉल कैन बी डिवाइडेड इनटू टू सेक्शन, द इंटीरियर लेटरल सेक्शन एंड द पोस्टीरियर एब्डोमिनल वॉल। इंटीरियर लेटरल एंड पोस्टीरियर, ये दोनों चीजें हैं। वी हैव स्टडीड द डायरेक्शनल टर्म्स इन द स्टार्ट ऑफ द चैप्टर्स, इंटीरियर साइड एंड पोस्टीरियर साइड। तो ये इंटीरियर के थोड़ा साइड पे होगा एंड पोस्टीरियर एब्डोमिनल के साइड पे होगा, ये दोनों वॉल्स उसमें आ जाती हैं। एंड एब्डोमिनल वॉल्स आर कंसिस्ट ऑफ न्यूमेरियस लेयर्स, मसल्स एंड पेराटोनियम। इन्हीं एब्डोमिनल वॉल्स में पेराटोनियम, न्यूमेरियस लेयर्स एंड मसल्स, ये सारे पाए जाते हैं। ठीक है, नेक्स्ट इज द एब्डोमिनल कैविटी। इट इज अ लार्ज बॉडी कैविटी लोकेटेड एंड बिटवीन द थोरेसिक एंड द पेल्विक कैविटी। अब ये हमारा बेसिकली है कि एब्डोमिनल कैविटी क्या है। जैसे मैंने स्टार्ट में बताया कि थोरेसिक कैविटी और पेल्विक कैविटी के बीच में जो पाई जाती है वो उसको हम कहेंगे कि ये सारा ये एरिया, ये सारा हमारा पास क्या है, एब्डोमिनल कैविटी है। इट कंटेन वेरियस ऑर्गन दैट इज इंक्लूडिंग द स्टमक, लिवर, पैंक्रियास, स्प्लीन, किडनी एंड अदर ऑर्गन्स। ये सारे जो हमने पीछे स्लाइड में मेंशन किए हैं ये ऑर्गन इसमें पाए जाते हैं। Abdominal cavity is lined with a protective layer called peritoneum. इसी abdominal cavity में अंदर एक protective layer है, plastic type, एक sheet आप कह सकते हैं कि इस तरह का एक protective layer है, उस layer को क्या कहेंगे, peritoneum या peritoneum layer. अब peritoneum क्या चीज है, the inside wall is covered by parietal peritoneum and the kidneys are located behind the peritoneum. अब जो इंटरनल जो उसकी लेयर है उसको प्रोटेक्टिव शीट ने कवर किया है, उसको हम कहेंगे पेरिटोनियम। अब पेरिटोनियम हमारे पास दो टाइप के होंगे, जो इनसाइड वॉल होगा उसको हम कहेंगे पेराइटल पेरिटोनियम, जो वॉल्स के साथ अटैच होगा, और जो विसरल पेरिटोनियम है वो सिर्फ इंटरनल ऑर्गन के साथ अटैच होता है। एंड किडनीज आर लोकेटेड बिहाइंड द पेरिटोनियम, सो दैट्स व्हाई इट इज कॉल्ड रेट्रो पेरिटोनियम ऑर्गन। किडनी इज लोकेटेड बिहाइंड द एब्डोमिनल कैविटी, सो दैट्स व्हाई इट इज, इसको हम कहेंगे कि ये रेट्रो पेरिटोनियम ऑर्गन है। ठीक है, दैट इज मीन आउटसाइड द एब्डोमिनल कैविटी। एंड द विस्रा इज ऑल्सो कवर्ड बाय विसरल पेरिटोनियम। तो ये मैंने आपको बताया कि पेरिटोनियम के दो टाइप्स होंगे, दो लेयर्स होंगे, एक पेराइटल पेरिटोनियम जो कि आउटर लेयर्स को कवर करेंगे, और जो विसरल पेरिटोनियम है वो बेसिकली इंटरनल ऑर्गन के साथ उसकी अटैच होती है। Between the visceral and parietal peritoneum is the peritoneal cavity, which is a potential space. इन दोनों lines के बीच में हमारे पास क्या है, एक cavity होगी, उस cavity को हम कहेंगे potential, वो एक potential space होगा, एक खास किस्म का एक space है, उसको हम कहेंगे peritoneal cavity. इस peritoneal cavity में basically होता क्या है, fluid, and that is called peritoneum fluid. That allows the motion. इस peritoneum का basically काम क्या है कि वो आपके पास जो fluid होगा वो motion को allow करेगा. This motion is apparent of gastrointestinal tract. जितना GIT tract है, gastrointestinal tract है, सब के ऊपर ये pressure आएगा. And that pressure, जो motion है, sorry, वो motion सारा इसमें आएगा. और ये किस वजह से होगा, possible होगा because of this fluid. The peritoneum, by virtue of its connection to the lower parietal and visceral portion, gives support to the abdominal organ. इनी वजह से कि ये parietal और visceral organ के साथ attached है, जो इसकी दो lines हैं peritoneum के, तो उसकी वजह से ये abdominal organ को क्या करेंगे, support करेंगे, मतलब इसने इसको पकड़ा हुआ है, इस तरह आप इसको ले लें। जो peritoneum fluid है, बेसिकली हमारे बॉडी में जितनी भी कैविटीज हैं उनमें जो फ्लूइड होगा वो फ्लूइड बेसिकली किस चीज़ का काम करेंगे, वो शॉक एब्जॉर्बर है, मतलब बाहर से अगर आपने इसके ऊपर फोर्स अप्लाई की है तो वो शॉक एब्जॉर्बर होगा। जितना फोर्स आपने बाहर से अप्लाई किया वो सारा फोर्स क्या होगा, वो अपने ऊपर वो एब्जॉर्ब करेंगे और जो ऑर्गन है उसको डैमेज होने से बचाएंगे। ठीक है, उससे बचाएंगे, तो उसकी वजह से क्या होगा कि जो आपका शॉक एब्जॉर्ब होगा, शॉक होगा वो उसकी वजह से इंटरनल ऑर्गन में उसकी उसको कोई नुकसान नहीं पहुंचेगा। द पेरिटोनियल पेरिटोनियम इट डिवाइड्स द कैविटी इनटू न्यूमेरियस कंपार्टमेंट्स। ठीक है, उनमें क्या है, लेसर सैक है,
that is located behind the stomach and joins into the greater sac via foramen of Winslow. दो sac में मतलब दो एक sheets type में divide होगा, एक greater sac है एक lesser sac है, और दोनों combine होंगे join होंगे by means of foramen of Winslow. Foramen of Winslow is basically kind of hole attachment. उस attachment को attachment की मदद से ये दोनों greater और lesser sac आपस में attach होंगे. Some of the organs are attached to the wall of the abdomen via the fold of peritoneum and the ligaments. Kuch organs attached honge abdominal walls ke saath by peritoneum fold or ligament ke saath, jaise liver or other used a broad area of the peritoneum such as pancreas. Like liver hai, wo kya karenge, walls ke saath attach honge aur kuch ka area zyada hoga jo ke like pancreas hai, wo broad area ko pay karenge. The peritoneum ligaments, they are actually dense fold of peritoneum and that are used to connect viscera to the wall of the abdomen. Jo peritoneum ligament hoga wo basically kya dense fold of the peritoneum cavity and that is used to connect the viscera to the abdominal organ. Theek hai, ye general aap log dekh le, visceral peritoneum that is dekho internal to the organ or parietal that is attached to the outer wall, that is the fold peritoneum cavity. Next is the layer of GIT. Gastrointestinal tract is composed of four different type of layers. The first one is serosa, that is made of peritoneum. Okay. Second is muscularis, it is basically a muscle layer that is made of muscles. Outers are longitudinal and inner are the circular muscles. And these muscles are present in the stomach or commonly in the stomach as well. Submucosa that contain large venous flexes in the gland. Submucosa mein basically kya hai? कि जो ग्लैंड्स हैं वो होती हैं और फ्लेक्सेस होंगी. फ्लेक्सेस का मतलब क्या है कि जो कंजक्शन होती है ऑफ द ब्लड वेसल्स और द नर्व्स. एंड द लास्ट लेयर इज द आउटर म्यूकोसा दैट इज मेड ऑफ द एपिथेलियम. ठीक है. असाइनमेंट फॉर दिस लेक्चर इज राइट डाउन द डिफिनेशन ऑफ द फॉलोइंग टर्म्स. द इंफीरियर एंड पोस्टीरियर, इन दोनों में क्या फर्क है, क्या डिफिनेशन है वो लिखनी है. लेगमेंट्स एंड टेंडन्स, anterior lateral and posterior lateral. ठीक है. And question 2, write down the functions of the individual layer of the gut. ये आप लोगों के दो questions हैं assignment के लिए, ये आप लोग submit करेंगे. This all for this lecture, introduction to the abdominal cavity part 1. Thank you so much for your time. Any question queries related to this lecture, you can email at the given address or WhatsApp, or also you can ask in the comments. We will response individual question, and along this you can also ask in a group as well related that we have. Thank you so much for your time. Take care. Allah Hafiz.